सब्सक्राइब कीजिए अबाउट नॉलेज चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक मामूली सी छींक और इसके बड़े फ़वाइद। छींक कभी भी किसी भी वक्त अचानक आ जाती है। इसके हवाले से कई लोग ये समझते हैं कि ये दर हकीकत जरासीम फैलाने का एक ज़रिया है, और ऐसा समझना कुछ गलत भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरस इस छींक के साथ जिस्म से बाहर आते हैं, जो कि इर्द गिर्द बैठे हुए लोगों के लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। मगर ये छींकने वाले शख्स के लिए एक नेमत होती है। इसी वजह से छींक के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने का हुक्म मौजूद है। छींक क्या है? ये हमारे जिस्म का एक मुदाफ़ती निज़ाम है, जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ हमारे आसाब से होता है, जो कि जिस्म में मुज़र सेहत अज्जा के सांसों के ज़रिए दाखिल होने के सबब एक मुदाफ़ती पैगाम जारी करते हैं, जिसके सबब वो तमाम अज्जा तेज़ सांसों के साथ छींक की सूरत में हमारे जिस्म से बाहर खारिज हो जाते हैं। छींक के फ़वाइद। ये हमारे जिस्म के लिए इस हवाले से बहुत फ़ायदेमंद होती है कि वो तमाम जरासीम जो हमारे सांस के साथ हमारे जिस्म में दाखिल होकर हमारे फेफड़ों तक मुंतकिल होकर हमें बड़ी बीमारियों में मुब्तला कर सकते हैं, छींक के साथ जिस्म से खारिज हो जाते हैं और हमें बड़ी बीमारियों से बचाते हैं। छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने की साइंसी वजूहात। एक मुसलमान की हैसियत से हदीस की रो से छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। अब जदीद साइंसी तहकीकात से भी ये बात साबित हो चुकी है कि छींक दर हकीकत वो नेमत है जिसके आने के बाद हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। छींक वो अमल है जिसके सबब 1 लाख तक जरासीम एक वक्त में हमारे जिस्म से निकल जाते हैं। छींक के सबब इंसानी सर में मौजूद जरासीम बुखारात की सूरत में निकल जाते हैं, जिससे इनके इन्फेक्शन का ख़तरा टल जाता है और दिमाग हल्का फुल्का हो जाता है। ख़तरनाक जरासीम फेफड़ों में दाखिल नहीं हो सकते। इससे कबल ही छींक के सबब जिस्म से खारिज हो जाते हैं। दिमाग ताजगी महसूस करता है, नाक खुल जाता है और सांस लेने के अमल में आसानी हो जाती है। छींक के अमल के दौरान कुदरती तौर पर आंखें बंद हो जाती हैं, जिससे आंखों की खून की नालियों पर दबाव पड़ता है और इसमें मौजूद गर्दो गुबार साफ़ हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी छींक के मुतल्लिक इंफॉर्मेटिव वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है, इसे ज़रूर लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।